ये है जहां न्यूज़। नाज़रीन, लाहौर में स्मोक के मुज़रतरीन असरात के तदारक के लिए ज़िली इंतज़ामिया लाहौर की कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी। DC लाहौर की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर रावेन ज़ैनब ताहिर ने लैंड डेवलपमेंट साइट पर तामीराती सरगर्मियों पर कार्रवाई करते हुए स्मोक के पेश नज़र तामीराती काम को रुकवा दिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी राय बाबर ने इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी और MCL के हमरा मुश्तरका कार्रवाई करते हुए बाबू साहब स्लाटर हाउस के करीब सिरी पाए और जानवरों की चर्बी जलाने पर 20 मकामात को सील करते हुए मुकदमात का अंदराज करवा दिया गया, जबकि तमाम सामान जब्त भी किया। ज़िली इंतज़ामिया ने अवामुन्नास स्मोक के दौरान एहतियाती तदाबीर एहतियात करने की हिदायत करते हुए शहरियों से फ़िज़ाई आलूदगी और स्मोक के असरात कम करने में ताउन करने की अपील कर दी। ये है जहां न्यूज़।